विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भारत की बनी एक और कफ सिरप को लेकर अलर्ट जारी कर दिया है। बता दें कि बीते 10 महीनों में 5वीं बार है जब भारत की बनी दवाई पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। WHO ने अपने बयान में कहा है कि इराक ने हमें कोल्ड आउट कफ सिरप को लेकर जानकारी दी कि इस कोल्ड आउट सिरप की गुणवत्ता खराब है और ये सेहत के लिए हानिकारक है। बता दें कि इस सिरप की मैन्युफैक्चरिंग तमिलनाडु की लैबोरेटरीज प्राइवेट लिमिटेड है। इसकी प्रोडक्शन यूनिट महाराष्ट्र में है जिसका नाम डाबीलाइक फार्मा प्राइवेट लिमिटेड है। इस सिरप का इस्तेमाल जुकाम के लक्षणों और एलर्जी से राहत के लिए किया जाता है। WHO ने बताया कि इराक से इस कोल्ड आउट कफ सिरप को मंगवाकर लैब एनालिसिस करवाया गया था। सैंपल में डाइथाइलिन ग्लाइकोल की मात्रा सबसे ज्यादा पाई गई, जो सेहत के लिए हानिकारक है। इसमें इसकी मात्रा 0.25% थी। वहीं थाइलिन ग्लाइकोल भी 2.1% पाया गया। ये दोनों ही ग्लाइकोल लिमिट से बहुत ज्यादा हैं। इसका इस्तेमाल 0.10% से ज्यादा नहीं किया जा सकता। WHO का कहना है कि इसकी ज्यादा मात्रा जहर के समान है, जो शरीर में जाने से मौत का कारण बन सकती है। आपको बता दें कि इससे पहले गाम्बिया ने भी भारत की कफ सिरप के खिलाफ आवाज उठाई थी और कहा था कि इसमें 70 से ज्यादा बच्चों की मौत हो चुकी है। इसके बाद कैमरून ने भी ऐसा ही मामला सामने आया था। अमेरिका में भारत के बने आई ड्रॉप से कई बच्चों को आंख का इंफेक्शन होने की शिकायत भी मिली थी। अब WHO ने कहा है कि इराक में जो भी इस तरह के कफ सिरप पाई गई है वे सेहत के लिए हानिकारक है, खासकर बच्चों के लिए, जो उनकी मौत का कारण बन सकती है। WHO के मुताबिक इस सिरप के बुरे प्रभाव देखे जा सकते हैं, जिससे पेट में दर्द, उल्टी, डायरिया, पेशाब का रुकना, सिर दर्द, किडनी इंजरी शामिल है। WHO ने इस कफ सिरप को लेकर डिटेल एडवाइजरी भी जारी कर दी है, जिसमें कहा गया है कि अगर आप इस प्रोडक्ट का इस्तेमाल करते हैं तो तत्काल प्रभाव से बंद कर दीजिए, ताकि आपके और आपके बच्चे की जिंदगी सुरक्षित रह सके। खैर, कफ सिरप को लेकर पहले भी WHO द्वारा चेतावनी दी जा चुकी है। ऐसे में एक बार फिर ईरान की शिकायत पर विश्व स्वास्थ्य संगठन का लोगों की सेहत को लेकर ये कदम उठाना सराहनीय है। लेकिन देखना ये होगा कि WHO की एडवाइजरी को केंद्र सरकार कितनी गंभीरता से लेती है। ऐसे में इस कफ सिरप को लेकर आम जनमानस को भी जागरूक होना होगा। इस गंभीर मुद्दे को लेकर सच कहूं भी अपने दर्शकों से अपील करता है कि WHO की इस एडवाइजरी को गंभीरता से लें और यदि आप इस कफ सिरप का इस्तेमाल करते हैं तो तुरंत बंद कर दें।